Good morning, students. I hope you all are fine at your places. Today we are going to read our chapter number 6 of class 2nd English Literature. First of all, we should know the name of this chapter. Sing, bird, sing. Gao, bird, gao. So basically, before starting this chapter, I am giving you a short brief about this. There is a little bird whose name is Robin, who want to sing a song on Christmas to the king. And now he is going on their path, and there's a lot of hurdles came to stop him, but he never stopped. And at last he show his efforts, and at last he went into the palace for singing a song in the for the king. And at last king offered a gift for him, and it is a very priceless gift for him. So let's start our chapter. Once upon a time there was a robin who loved to sing. One Christmas morning he met a grey cat. The grey cat was going for a walk. एक बार का समय है. There was a robin. कौन था? Robin, who loved to sing, जिसको गाना गाना बहुत अच्छा लगता था. One Christmas morning, एक बार क्रिसमस की सुबह, he met a grey cat. ये किससे मिला? ग्रे कलर की कैट से मिला. The grey cat was going for a walk. ग्रे कैट कहाँ जा रही थी? वॉक पे जा रही थी. Good morning, Robin Redbreast. Where are you going this cold morning? तो किसने? ग्रे कैट ने क्वेश्चन किया. किसको करा? रॉबिन से करा कि गुड मॉर्निंग रॉबिन रेडब्रीस्ट, अब इतनी ठंड में कहाँ जा रहे हो सुबह सुबह? आई एम फ्लाइंग टू द किंग टू सिंग हिम अ क्रिसमस सॉन्ग. मैं तो किंग के पास जा रहा हूँ ताकि मैं उनको एक क्रिसमस का सॉन्ग सुना के दूँ. बिफोर यू गो होप डाउन द ट्री आई विल शो यू द प्रिटी मफलर अराउंड माई नेक. उससे पहले कि आप जाओ, तुम पहले ट्री से नीचे आओ और देखो मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि कितना प्रीटी मफलर है मेरे नेक, मतलब मेरे गर्दन पे. हा हा, ग्रे कैट, यू कांट ट्रिक मी. आई विल नॉट कम डाउन. आई एम फ्लाइंग स्ट्रेट टू द किंग. तो वो हंसने लगा. उसने बोला कि ग्रे कैट, तुम मुझे ट्रिक नहीं कर सकती, तुम मुझे फंसा नहीं सकती. मैं नीचे नहीं आऊँगा, मैं तो सीधा स्ट्रेट किंग के पास जाऊँगा. क्यों? क्योंकि वो सब उसको रोकना चाहते थे. रॉबिन स्प्रेड हिज विंग्स एंड फ्लू अवे. रॉबिन ने स्प्रेड मतलब फैलाए, विंग मतलब अपने पंख फैलाए, और फ्लू अवे, और वो उड़ गया. ही फ्लू अंटिल ही केम टू अ हिल साइड. वो तब तक वहां पे उड़ता रहा, तब तक वो हिल के किनारे पे पहुंच नहीं गया. Here he saw a fox near a hole. तो उसने वहां पे एक फॉक्स को देखा, लोमड़ी को देखा, जो होल के पास बैठी थी. गुड मॉर्निंग रॉबिन रेडब्रीस्ट, Where are you going this cold morning? तो उसने भी सेम क्वेश्चन किया. गुड मॉर्निंग रॉबिन रेडब्रीस्ट, कि तुम इतने ठंड में कहाँ जा रहे हो? तो देन रॉबिन ने आंसर दिया, आई एम फ्लाइंग टू द किंग टू सिंग हिम अ क्रिसमस सॉन्ग. सेम रिप्लाई उसने अगेन दिया कि मैं तो उड़ के किंग के पास जा रहा हूँ ताकि मैं उसको क्रिसमस का सॉन्ग सुना सकूँ. द फॉक्स स्माइल्ड. फॉक्स हंसने लगी. ही ट्राई टू स्टॉप रॉबिन. और वो कोशिश कर रही थी कि वो रॉबिन को रोक दे. दीज आर ऑल थिंग विच ट्रबल्ड हिम. ये सारी चीज़ें थी जो उसको ट्रबल कर रही थी, उसको रोकने का कोशिश कर रही थी. बिफोर यू गो लेट मी शो हाउ यू द लवली ब्लैक स्पॉट ऑन माई टेल. इससे पहले कि तुम जाओ, आओ मैं तुम्हें दिखाऊं कितना अच्छा ब्लैक स्पॉट मेरे टेल मतलब मेरी पूंछ पे है. हा हा सैली स्लाई फॉक्स, आई डोंट वॉन्ट टू सी द स्पॉट ऑन योर टेल. आई एम फ्लाइंग स्ट्रेट टू द किंग. मुझे नहीं देखना आपके कि तुम्हारे टेल पे कौन सा ब्लैक स्पॉट हो, मैं तो सीधा ही किंग के पास जाके ही रुकूंगा. रॉबिन रेडब्रीस्ट flew and flew. He never stopped to rest. Then Robin saw a small boy. Robin उड़ता ही उड़ता गया और वो कहीं पे भी नहीं रुका. उसने बिल्कुल भी रेस्ट मतलब आराम नहीं लिया. Then Robin ने क्या देखा? एक small boy देखा. Good morning Robin Redbreast. Where are you going this cold morning? तो उन्होंने भी सेम क्वेश्चन किया कि गुड मॉर्निंग रेडब्रीस्ट, तुम कहाँ जा रहे हो इतनी ठंडी मॉर्निंग में? आई एम गोइंग टू सिंग अ क्रिसमस सॉन्ग फॉर द किंग. सेम रिप्लाई अगेन दिया कि मैं तो क्रिसमस का सॉन्ग गाने किंग के लिए जा रहा हूँ. कम हेयर, आई विल गिव यू सम ब्रेड. आओ इधर, मैं तुम्हें कुछ ब्रेड देता हूँ. नो थैंक यू, आई एम फ्लाइंग स्ट्रेट टू द किंग.
मुझे नहीं चाहिए, मैं तो सीधा किंग के पास ही जाऊंगा। देखो कितना अच्छा डिटर्मिनेशन है रॉबिन का, कि वो इतने सारे हर्डल्स आए, इतनी सारी उनको मतलब कि उनके पाथ से उनको हटाने के लिए चीज़ें आई, इवन उनको खाना देने के लिए भी एक बॉय आया, बट वो अपनी उन्होंने चेंज नहीं किया। और वो उसको पता है, उनका एम पता है कि इन दिस मॉर्निंग फर्स्टली ही वॉन्ट टू सिंग अ सॉन्ग फॉर द किंग। वो चाहता है कि सबसे पहले मैं सुबह किंग के लिए गाना गाऊं, तो वो पहले वही चीज़ करेगा, चाहे कोई भी उसको उसके एम से हटा दे। ऐसी ही डिटर्मिनेशन हमारे अंदर भी होनी चाहिए। आई होप आपको ये समझ आ रहा है। तो इस आज के इस पार्ट में हम यहाँ तक ही पढ़ेंगे। सो अब नेक्स्ट पार्ट में हम जानेंगे क्या एट लास्ट रॉबिन पहुँच पाया। ओके, यू हैव टू रीड दिस चैप्टर अगेन। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।